राजधानी रांची से बड़ी खबर आपको बताएं। आज रांची बनारस वंदे भारत का ट्रायल होना है। ट्रायल में रांची से बोकारो तक वंदे भारत ट्रेन जाएगी। 3 बजे रांची रेलवे स्टेशन से वंदे भारत का ट्रायल शुरू किया गया था। 12 मार्च को पीएम इसे हरी झंडी दिखाकर रवाना कर देंगे। बहुत बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो दोपहर 3 बजे इसका ट्रायल कराया जा चुका है और 12 मार्च को प्रधानमंत्री इसे हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। ये ट्रेन कहां से कहां तक चलेगी, इसकी भी जानकारी आपको दे दें। रांची से बोकारो तक वंदे भारत ट्रेन चलाई जाएगी।